अगर आपकी गाड़ी से ग्लव बॉक्स से आवाज आ रही है तो कहो आप बेमतलब खर्चा करवाएं कि पूरी गाड़ी खुलवा लें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव। स्वागत करता हूं आपका आज की मेरी इस वीडियो में। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं रैटलिंग नॉइस की। और पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि गाड़ी के दरवाजे की रैटलिंग नॉइस कैसे ख़त्म करें। और पिछली वाली वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी बन गई थी क्योंकि क्या था कि उस टाइम बारिश हो गई थी और मैंने उस टाइम गाड़ी के चारों दरवाजे खोल लिए थे। और आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि जो बाहर की नॉइज़ होती है गाड़ी की, वो कैसे दूर करें। और ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना क्योंकि ये वीडियो का हर एक पॉइंट आपके लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर आपने एक भी पॉइंट मिस कर दिया तो शायद आप कहीं ना कहीं मिस्टेक कर सकते हैं गाड़ी को खुद से सॉल्व करने में। तो चलिए मैं शुरुआत करता हूँ सामने से कि गाड़ी सामने से कहाँ से आवाज़ करती है और क्या पॉइंट रहता है उसका और किस कारण आवाज़ करती है। तो चलिए दिखाता हूँ मैं आपको सामने बम्पर से। तो फ्रंट से बात की जाए, ये गाड़ी के जो बम्पर रहते हैं और ये बम्पर के नीचे वाला हिस्सा है जो मैं बताता हूँ। यहाँ एक लॉक लगा रहता है। एक मिनट, शायद आपको ये नज़र आ गया होगा। तो ये लॉक टूट जाता है इसलिए ये बम्पर, मैं इस लॉक को खोल के भी दिखा देता हूँ। मुझसे वहाँ का लॉक तो खोला नहीं जा रहा, लेकिन मैं ये यहाँ जो टायर के पास लगे रहते हैं वो खोल के दिखा देता हूँ। आप भी इसको अच्छी आसानी से खोल सकते हैं, कोई डरने की बात नहीं है इसको खोलने के लिए। लेकिन उसको इस तरीके से खोलना कि वो टूटे ना। ये लॉक, तो भाई ये लॉक जो रहता है ना, ये बहुत आसानी से टूट जाता है। और ये जब टूट जाता है तो जिस चीज़ को ये पकड़ा रहता है वो अलग अलग हो जाते हैं, इसलिए उनके टकराने से आवाज़ आती है ये। और अभी भी देखिए, शायद ये अभी टूटा है, शायद क्यों ये अच्छे से ही टूटा है, समझ में ना आए। एक मिनट, अब शायद अच्छे से दिख जाए। और भाई सामने से क्या रहता है, ये नंबर प्लेट है। जो नंबर प्लेट देखिए कितनी हिल रही है। एक आवाज़ यहाँ से आती है, तो यहाँ आप जितने टाइट करवा सकें उतनी टाइट आप करवा लीजिए। और जैसे कि मैंने बताया था कि ये बम्पर हिलता है जब उसके लॉक निकल जाते हैं। तो अभी भी देखिए इसमें प्ले है, ठीक है, क्योंकि एक साइड का लॉक है इसका टूट गया था। और हम बात करते हैं लेफ़्ट साइड की। तो लेफ़्ट साइड में क्या है, ये डोर हैंडल है जो ये आवाज़ करते हैं। आपको यहाँ दिख रहा होगा एक क्रोम है और एक बॉडी कलर में है। तो ऐसा क्या हुआ था, यहाँ का किसी चीज़ में लग गया था तो वो टूट गया था, तो इसलिए ये अलग है। और पीछे से बात करें तो पीछे जो मैंने आपको बताया था कि पीछे भी वो लॉक लगे रहते हैं, लेकिन यहाँ से समझ नहीं आएगा, लेकिन एक बार फिर से दिखाता हूँ। यहाँ से ये जो बम्पर दिख रहा है आपको, बम्पर का लॉक शायद नज़र आ जाए आपको, एक मिनट बस। ये लॉक क्या है, बम्पर ये यहाँ से अलग है, इसलिए इसमें भी बहुत ज़्यादा प्ले है। तो ये पत्थर की वजह से टूटा था, तो पता नहीं कौन से पत्थर की वजह से। और ये बगल बगल में जो लगे हैं बम्पर के लेफ्ट और राइट साइड में, वो भी आवाज़ करते हैं बहुत ज़्यादा। और अभी आप बम्पर का प्ले देखिए, आपको आवाज़ आ गई होगी। तो ये यही आवाज़ करते हैं
और इस साइड बात की जाए तो इस साइड जैसे मैंने बताया था ना कि ये आवाज़ करते हैं, तो इनको भी आप ध्यान रखिएगा कि इससे आवाज़ ना आए। और ये मिरर में आप प्ले देख सकते हैं कितना है। जब गाड़ी चलती है ना तो बहुत ज़्यादा हिलता है और कुछ दिखाई नहीं देता इसके कारण। आपको मैं इसका मतलब टेस्ट भी दिखा दूंगा कि कैसे हिलता है। और ये मैंने आफ्टर मार्केट डलवाया था, ये 800 रुपये का आया था। पता नहीं बस आदमी ने इतने घटिया डाला है कि इसको मैं 3 बार खोल के लगा चुका हूँ, अंदर से इसका नट स्क्रू टूट जाता है। और उसके यहाँ से मैंने ये सीट कवर भी डलवाए थे, तो सीट कवर आप देखिए कितने ढीले हैं, कितने रिंकल्स। ये देखिए आपको दिख ही रहे होंगे अच्छे से कितने फूल हैं, कितने फूल हैं। और पीछे एक बात बताना और भूल गया मैं कि जो अपना साइलेंसर का ये नट लगा रहता है यहाँ पर, ये कभी कभी निकल जाता है तो एक आवाज़ यहाँ से करता है। और एक जॉइंट आपको ये दिख रहा होगा, ये जॉइंट एक यहाँ ये भी निकल जाता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। और नीचे से कभी कभी साइलेंसर भी बहुत आवाज़ करता है, तो साइलेंसर का मैं कोई पॉइंट फोकस करके बताता हूँ। ये जो नट लगे हैं इनको चेक कर लीजिए अच्छे से। अगर ये आवाज़ करते हैं तो ये आपके लिए बहुत रिस्की है। तो भाई अब मैं चलता हूँ गाड़ी के अंदर कि गाड़ी के अंदर कहाँ नॉइस आती है, जो मैं पिछली वीडियो में नहीं बता पाया था। तो गाड़ी के अंदर सबसे पहले बताता हूँ, सबसे पहले आवाज़ इसकी आती है ये जब गाड़ी चलती है, तो ये अंदर बाहर होता रहता है। और कभी कभी चाबी की भी आवाज़ आती है जो आप नज़रअंदाज कर देते हैं। और तीसरी सबसे मेन चीज़ इसकी, ये देखिए कितना प्ले है। ये अभी क्या हुआ था, मेरी गाड़ी का कांच विंडशील्ड वो टूट गई थी, तो मैंने इसको सुधरवाने भेजा था। तो वहाँ के मैकेनिक की थोड़ी सी गलती की वजह से ये टूट गया। तो अब इसको दोष नहीं दे सकता, दोष तो उसी को देना चाहिए। लेकिन अब ज़्यादा जाना पहचाना है तो भाई अब कुछ थोड़ी आपसी चलती है। और अब बात करते हैं आवाज़ कहाँ से आती है। तो ये ग्लव बॉक्स है, ग्लव बॉक्स के अंदर अगर आप कुछ भी सामान ऐसा रखेंगे, ये आपको अभी समझ में आ रही है, जब सामान टकराएगा तब आपको लगेगा कि हाँ आवाज़ आ रही है। इसलिए थोड़ी ग्लव बॉक्स भी चेक कर लें। अगर आपकी गाड़ी से ग्लव बॉक्स से आवाज़ आ रही है तो कहो आप बेमतलब खर्चा करवा के पूरी गाड़ी खुलवा लें। और जैसा कि मैंने मिरर का बताया था, मिरर तो आवाज़ करता ही है मेरा। और अगर आपकी गाड़ी में सनग्लास होल्डर है तो उसको ज़रूर चेक करें, क्योंकि लोग उसको बहुत ज़्यादा नज़रअंदाज कर देते हैं, उसमें चश्मा रख देते हैं, लेकिन उसको कभी चेक नहीं करते कि आवाज़ यहाँ से आ रही है। अब बचा है बूट में से कहाँ से आवाज़ आती है। सबसे ज़्यादा आवाज़ वहीं से आती है जब आप गाड़ी चलाते हैं खराब रास्ते पे, क्योंकि वही ज़्यादा खड़खड़ाता है और उसी की आवाज़ ज़्यादा आती है, क्योंकि वो लोहा लोहे से टकराता है। तो चलिए मैं दिखा देता हूँ उसको किस तरह प्लीज किया जाता है। तो भाई अब हम अपना खोल लेते हैं बूट। अरे यार इसमें ये सब भरा रखा। हाँ तो अब बूट की बात करें, बूट में आवाज़ कहाँ से आती है। तो स्पेयर व्हील का जो ये जैक रहता है उसकी पोजीशन में बताता हूँ कहाँ फिक्स की जाती है। ये एक मिनट, ये देखिए जैक मैंने अपनी तरह सही तरीके से रखा है, उसकी पोजीशन दी जाती है। वो कुछ लोग गाड़ी में या तो टायर के कहीं भी रख देते हैं, जिससे क्या है ब्रेकर वगैरह आने से वो उचड़ जाता है और उसकी मतलब प्लेसिंग सही नहीं होती है। और इसकी ये पॉइंट दिए जाते हैं रखने के लिए। अब जैसे देखिए ये यहाँ फिक्स हो गया और ये आपको निशान दिख रहा है वो यहाँ फिक्स हो गया। और ये सामान आता है जो इसके साथ टूल, उसको भी आप अच्छी तरह रखें तब जाके आवाज़ बहुत कम हो जाए। और भाइयों अभी मेरी गाड़ी इतनी ज़्यादा अंदर से बाहर से आवाज़ नहीं करती है, और जो आवाज़ करती है वो लॉक के कारण करती है। लॉक टूट गए हैं और ड्यू टू लॉकडाउन कोई भी शॉप नहीं खुली है जिससे मैं गाड़ी का कोई भी पार्ट खरीद सकूं। मेरी गाड़ी की हेडलाइट की लेफ़्ट साइड अपर बीम फ्यूज़ हो गया है
वो भी चेंज नहीं करवा पा रहा हूँ मैं। और अगर इमरजेंसी मुझे रात में कहीं जाना पड़े तो उसके लिए भी दिक्कत होगी। इसलिए कोई दुकान जल्दी खुल जाए और शायद मेरी प्रॉब्लम सही हो जाए। और अगर आपको इस वीडियो में कहीं डाउट लगता है तो या आप तो इंस्टाग्राम में मुझे पूछ सकते हैं, आईडी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, और या तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो भाई और कुछ प्रॉब्लम रहेगी अगर इस वीडियो में अगर आवाज़ करती है तो इसकी वीडियो में एक और बार बनाऊंगा। क्यों भाई, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। और भाई वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू सो मच।